बदलिब ओडिशा राजनीति हेबाकु जाउछि बड़ धरणर अदल बदल लक्ष्मण बाग को नहीं होई पारे बड़ राजनीति मुख्यमंत्री मोहन को जगह नहीं पारंती लक्ष्मण देशर अनेक स्थान में जो नेता माने मुख्यमंत्री किबा पूर्वतर मुख्यमंत्री को निर्वाचन में हराइछंती सेमानंकु उपहार दिया जायछि सेमाने कैबिनेट रे स्थान पाइछंती आउ मंत्री होइछंती तेणु मोर मध्य आशा अछि कंटा माझीर लोक भारतीय जनता पार्टी को जो भली भाबे उपहार देइछंती आगामी दिन में दल मध्य सेमानंकु सेही भली उपहार देबो राज्य में मंत्रिमंडल अदल बदल नहीं चर्चा हेबा भितरे किछि एभली बड़ बयान रखिछंती कंटा माझीर बीजेपी विधायक लक्ष्मण बाग काहाकु मिलिबो क्षमता मुआ भाग नहीं लक्ष्मण बाग निजे मंत्री हेबा नहीं निजर दाबी रखिछंती से कहिछंती दिल्ली रे परवेश वर्मा पूर्वतन मुख्यमंत्री को हराइले आउ तांकू दिल्ली उपमुख्यमंत्री करागला से बेली पश्चिम बंग रे मध्य शुभेंदु अधिकारी ममता बनर्जी को हराइला परे तांकू उपहार स्वरूप विरोधी दल नेता पद दिया जायथिला तेणु से समान ढंग में से गत साधारण निर्वाचन में सेतेबेलर मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक को हराइथिले तेणु एथर तांकू मंत्री पद मिलिबा नहीं से आशा रखिछंती से आहुरी मध्य कहिछंती जे मु मोर कर्तव्य कर सारिछि एबे दल आ सरकार जहा निष्पत्ति नेबो मु किंबा आपण भाबिले किछि भी हेबनी सूचना योग्य जे से खूब शीघ्र राज्य में मंत्रिमंडल संप्रसारण नहीं खबर आसुछि एई मंत्रिमंडल संप्रसारण रे किछि नुआ मुहं को कैबिनेट रे जागा मिलि पारे वर्तमान मोहन कैबिनेट रे 6टी मंत्री पद फांका पड़िछि यास वर्तमान मंत्री पद रे थिबा किछि नेता को मध्य दायित्व रु हटा जाई पारे तेणु आगामी दिन रे किछि नुआ नेता मंत्री पद पाई पारंती बोली चर्चा हेउछि ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।